प्रेम सूलिए सियावत रामचंद्र की जय। प्रभु की कृपा भजन सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजन सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। नव गयन रघुवीर मनु राजु अलान समान। छूट जानी बन गवन जन सुनी उर आनंद अधिकान। प्रभु की कृपा भजन सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजन सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। श्री रामचंद्र जी का मन नए पकड़े हुए हाथी के समान और राज तिलक उस हाथी के बांधने की कांटेदार लोहे की बेड़ी के समान है। वन जाना है यह सुनकर अपने को बंधन से छूटा जानकर उनके हृदय में आनंद बढ़ गया। राम रघुकुल तिलक जोरी दो हाथा। मुयुत मातु पद नायउ माथा। किन्नी असीस लाय उर लीन्हे। भूषण बसन निछावर दिन्हे किन्हे। रघुकुल तिलक श्री रामचंद्र जी दोनों हाथ जोड़कर आनंद के साथ माता के चरणों में सिर नवाया। माता ने आशीर्वाद दिया, अपने हृदय से लगा लिया और उन पर गहने तथा कपड़े न्यौछावर किए। बार बार मुख चुम्बती माता। नयन नेह जलु पुलकित गाता। गोद राखी पुनि हृदय लगाए। स्रवत स्रवत प्रेम रस पयद सुहाए। माता बार बार श्री रामचंद्र जी का मुख चूम रही हैं। नेत्रों में प्रेम का जल भर आया है और सब अंग पुलकित हो गए हैं। श्री राम को अपनी गोद में बैठाकर फिर हृदय से लगा लिया। सुंदर स्तन प्रेम रस दूध बहने लगे। प्रेम प्रमोद न कछु कही जाई। रंग धनंद पदवी जनु पाई। सादर सुंदर पद निहारी। बोली मधुर वचन महतारी। उनका प्रेम और महान आनंद कुछ कहा नहीं जाता। मानो कंगाल ने कुबेर का पद पा लिया है। बड़े आदर के साथ वह सुंदर मुख देखकर माता मधुर वचन बोली। कहूँ तात जननी बलिहारी। कबहि लगन मुद मंगलकारी। सुकृतशील सुख सीम सुहाई। जन्म लाभ कई अवधि अघाई। हे तात, माता बलिहारी जाती है। कहो वह आनंद मंगलकारी लगन कब है जो मेरे पुण्य शील और सुख की सुंदर सीमा है और जन्म लेने के लाभ की पूर्णतम अवधि है। प्रभु की कृपा भजऊँ सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजऊँ सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। जेहि चाहत नर नारी सब अति आरत अधि एहि भांति। जिमि चातक चातकी त्रिषित वृष्टि शरद ऋतु स्वाति। प्रभु की कृपा भजऊँ सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजऊँ सब काजू जन्म हमार सुफल भ आजू। तथा जिस लग्न को सभी स्त्री पुरुष अत्यंत व्याकुलता से इस प्रकार चाहते हैं जिस प्रकार प्यासे से चातक और चातकी शरद ऋतु के स्वाति नक्षत्र की वर्षा को चाहते हैं। तात जाऊं बलि बेग नहाहूँ। जो मन भाव मधुर कछु खाहूँ। फिर समीप जब तब जायूं भैया। भई बड़ी बार जाय बलि मैया। हे तात, मैं बलैया लेती हूँ, तुम जल्दी नहा लो और जो मन भावे कुछ मिठाई खा लो। भैया, तब पिता के पास जाना, बहुत देर हो गई। माता बलिहारी जाती है। मातु वचन सुनी अति अनुकूला। जनु स्नेहा सुरतरु के फूला। सुख मकरंद श्री भरे श्री मूला। निरखी राम मनु भवरु न भूला। माता के अत्यंत अनुकूल वचन सुनकर जो मानो स्नेह रूपी कल्प वृक्ष के समान थे, सुख रूपी मकरंद पुष्प रस से भरे थे और श्री राजलक्ष्मी के मूल थे, ऐसे वचन रूपी फूलों को देखकर श्री रामचंद्र जी का मन रूपी भौरा उन पर नहीं भूला। धर्म धुरी न धर्म गति जानी। कहूँ मातु सन अति मृदुबानी। पिता दीन्हि मोहि कानन आराजू। जह सब भांति मोर बड़ काजू। धर्म धुरीण श्री रामचंद्र जी ने धर्म की गति को जानकर माता से अत्यंत कोमल वाणी से कहा कि हे माता, पिताजी ने मुझको वन का राज्य दिया है जहाँ सब प्रकार से मेरा बड़ा काम बनने वाला है। आय सुदेहि मुदित मन माता। जहि मुद मंगल कानन जाता। जनि स्नेह वश डर पसी भौरे। आनंद अम्ब अनुग्रह तोरे।
हे माता, तू प्रसन्न मन से मुझे आज्ञा दे, जिससे मेरी वन यात्रा में आनंद मंगल हो। पर स्नेहवश भूल कर भी डरना नहीं। हे माता, तेरी कृपा से आनंद ही होगा। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। बरस 4 10 विपिन बसी कर पितु वचन प्रमाण। आई पाय पुनि देखी हूँ मनु जनि कर सीमलान। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। प्रभु की कृपा भजम सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। 14 वर्ष वन में रहकर पिताजी के वचनों को प्रमाणित सत्य कर फिर लौटकर तेरे चरणों का दर्शन करूंगा। तू मन को म्लान अर्थात दुखी न कर। प्रभु की कृपा यम सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। प्रभु की कृपा यम सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। बचन विनीत मधुर रघुबर के सरसमला लगे मातु उर करके। सहमी सूखी सुनी शीतल बानी जिमी जवास परे पावस पानी। रघुकुल में श्रेष्ठ श्री राम जी के ये वचन बहुत ही नम्र और मीठे वचन माता के हृदय में बाढ़ के समान लगे और कस कने लगे। उस शीतल वाणी को सुनकर कौशल्या वैसे ही सहम कर सूख गई जैसे बरसात का पानी पड़ने से जवासा सूख जाता है। कहीं न जाय कछु हृदय विषादु मनहु मृगी सुनि के हरिनादु। नयन सजल तन थर थर कापी माजहि खाई मीन जानू मापी। हृदय का विषाद कुछ कहा नहीं जाता। मानो सिंह की गर्जना सुनकर हिरनी विकल हो गई हो। नेत्रों में जल भर आया हो। शरीर थरथर कांपने लगा। मानो मछली माजा पहली वर्षा का फेन खाकर बदहवास हो गई हो। धीर धर धीरजु सुत बदु निहारी। गद गद वचन कहति महतारी। तात पितहि तुम प्राण पियारे। देखी मुझ नित चरित तुम्हारे। धीरज धरकर पुत्र का मुख देखकर माता गदगद वचन कहने लगी। हे तात, तुम तो पिता को प्राणों के समान प्रिय हो। तुम्हारे चरित्रों को देखकर वे नित्य प्रसन्न होते थे। राजुदेन कहूँ शुभ दिन साधा। कहूँ जान बनस के ही अपराधा। तात सुनावहु मोहिनी निदानु। को दिन कर कुल भयं कृशानु। राज्य देने के लिए उन्होंने ही शुभ दिन शोधवाया था, फिर अब किस अपराध से वन जाने को कहा। हे तात, मुझे इसका कारण सुनाओ। सूर्यवंश रूपी वन को जलाने के लिए अग्नि कौन हो गया। प्रभु की कृपा वजह सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। प्रभु की कृपा वजह सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। निरखिरा मरुख सचिव सत कारण कहूँ बुझाई। सुनि प्रसंग रही मूक जिमी दशा बरनी नहीं जाई। प्रभु कृपा भयम सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। प्रभु कृपा भयम सब काजू जन्म हमार सुफल भा आजू। सब श्री रामचंद्र जी का रुख देखकर मंत्री के पुत्र ने सब कारण समझाकर कहा। उस प्रसंग को सुनकर वे गूंगी जैसी चुप रह गई। उनकी दशा का वर्णन नहीं किया जा सकता। राखे न सकई न कहीं सक जाहूँ। दुहि भाति उर दारुण दाहूँ। लिखत सुधाकर गा लिखी राहू। विधि गति वाम सदा सब काहूँ। न रख ही सकती है न यह कह ही सकती है कि वन चले जाओ। दोनों ही प्रकार से हृदय में बड़ा भारी संताप हो रहा है। मन में सोचते हैं कि देखो, विधाता की चाल सदा सबके लिए टेढ़ी होती है। लिखने लगे चंद्रमा और लिख गया राहु। धर्म स्नेह सुभय मति घेरी। भई गति साप सुंदर केरी। राखो सुतहि करहूँ अनुरोधु। धर्म जाय अरु बंधु विरोधु। धर्म और स्नेह दोनों ने कौशल्या जी की बुद्धि को घेर लिया। उनकी दशा साप छछुंदर की सी हो गई। वे सोचने लगी कि यदि मैं अनुरोध हट करके पुत्र को रख लेती हूँ तो धर्म जाता है और भाइयों में विरोध होता है। कहूँ जान बन तो बड़ी हानि। संकट सोच विवश भई रानी। बहुरी समुझित धर्म सयानी। राम भरत तुम सुत समझानी। और यदि वन को जाने को कहती हो तो बड़ी हानि होती है। इस प्रकार धर्म संकट में पड़कर रानी विशेष रूप से सोच के वश हो गई। फिर बुद्धिमती कौशल्या जी स्त्री जाति पातिव्रत धर्म को समझकर और राम तथा भरत दोनों पुत्रों को समान जानकर
सरल सुभाऊ राम महतारी, बोली बचन धीर धरि भारी। तात जाऊं बलि किन्हु किन्हु नीका, पितु आयसु सब धर्म धर्म कटीका। सरल स्वभाव वाली श्री रामचंद्र जी की माता बड़ा धीरज धरकर वचन बोली कि हे तात, मैं बलिहारी जाती हूँ, तुमने अच्छा किया। पिता की आज्ञा का पालन करना ही सब धर्मों का शिरोमणि धर्म है। प्रभु की कृपा भजऊ सब काजू, जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजऊ सब काजू, जन्म हमार सुफल भ आजू। राजु देन कहीं दिन बनू, मोहिना सो दुख लेशु। तुम बिनु भरत ही भूपत ही, प्रजहि प्रचंड कलेशु। प्रभु की कृपा भजऊ सब काजू, जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु की कृपा भजऊ सब काजू, जन्म हमार सुफल भ आजू। राज देने को कहकर वन दे दिया, उसका मुझे लेश मात्र भी दुख नहीं है। दुख तो इस बात का है कि तुम्हारे बिना भरत को, महाराज को और प्रजा को बड़ा भारी क्लेश होगा। जो केवल पितु आय सुताता, तो जनी जाहु जानी बड़ी माता। जो पितु मातु कहूँ बन जाना, तो कानन सत अवध समाना। हे तात, यदि केवल पिताजी की ही आज्ञा हो तो माता को पिता से बड़ी जानकर वन को मत जाओ, किंतु यदि माता पिता दोनों ने वन जाने को कहा हो तो वन तुम्हारे लिए सैकड़ों अयोध्या के समान है। पितु बन देव मातु बन देवी, खग मृग चरण सरोरुह सेवी। अंत हूँ उचित निवही बन बासु, वह मिलो ही हो हरासु। वन के देवता तुम्हारे पिता होंगे और वन देवियां माता होंगी। वहाँ के पशु पक्षी तुम्हारे चरण कमलों के सेवक होंगे। राजा के लिए अंत में तो वनवास करना उचित ही है। केवल तुम्हारी सुकुमार अवस्था देखकर हृदय में दुख होता है। बड़ भागी बनु अवध अभागी, जो रघुवंश तिलक तुम त्यागी। जो शत कहूँ संग मोहि लेहूँ, तुम्हारे हृदय हो ही संदेहूँ। हे रघुकुल के वंश, हे रघुवंश के तिलक, वन बड़ा भाग्यवान है और यह अवध अभागी है जिससे तुमने त्याग दिया। हे पुत्र, यदि मैं कहूँ कि मुझे भी साथ ले चलो तो तुम्हारे हृदय में संदेह होगा कि माता इसी बहाने मुझे रोकना चाहती है। पूत परम प्रिय सब ही तुम सब ही के, प्राण प्राण के जीवन जी के ते। तुम कहूँ मात बन जाऊँ, मैं सुनी वचन बैठी पछताऊँ। हे पुत्र, तुम सभी के परम प्रिय हो, प्राणों के प्राण और हृदय के जीवन हो, वही प्राण आधार। तुम कहते हो कि माता मैं वन को जाऊं और मैं तुम्हारे वचनों को सुनकर बैठी पछताती हूँ। प्रभु की कृपा भजऊ सब काजू, जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रभु कृपा भजऊ सब काजू, जन्म हमार सुफल भ आजू। प्रेम सुनिए सियावत रामचंद्र की जय, पवन सुत हनुमान की जय, उमापति महादेव की जय। नमः पार्वती पतये, हर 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 महादेव।